क्या आप जानते हैं मैड्रिक एकमात्र ऐसा पौधा है जिसकी शक्ल इंसान से मिलती है तथा इसे काटने पर अंदर से बच्चे के रोने की आवाज़ आती है। यह पौधा अफ्रीका में पाया जाता है। क्या आप इससे पहले ये फैक्ट जानते थे? अगर नहीं जानते थे तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।